क्या आप जानते हैं, जब हम छींकते हैं तो हमारी छींक की रफ्तार लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे तक होती है। यानी जितनी तेज एक कार चलती है, उतनी तेज आपकी छींक भी हवा में फैलती है। और हैरानी की बात यह है कि छींक के साथ हजारों कीटाणु और बैक्टीरिया हवा में फैलते हैं। इसलिए हमेशा छींकते वक्त अपनी नाक और मुंह को रुमाल या कोहनी से ढकना चाहिए। ये आदत आपको और दूसरों को बीमार होने से बचा सकती है।